बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वीवर्स, यासिर अरफात आपकी खिदमत में हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। वीवर्स, जैसे कि आप जानते हैं सर्दियों का मौसम है। अक्सर दोस्तों का ये शिकायत सुनने को मिलेगा कि सर्दी की वजह से सीना जाम हो गया है, खांसी वगैरह की शिकायत काफ़ी ज़्यादा और आम हो रही है। और दोस्तों का यही कहना है कि कोई ऐसी हर्बल नेचर तरीके से सीने के बलगम या खांसी को रफ़ा करने वाली दवाई तैयार की जाए। तो दोस्तों, इस सिलसिले में मैं आप दोस्तों से ये गुजारिश करूँगा कि मेरी चैनल न्यू हर्बल लव विद हर्बल चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप दोस्तों तक पहुंचती रहे। दोस्तों, वीडियो दिखाने से पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट दोबारा करता हूं कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। व्यूअर्स, इसको कहते हैं मल्टी, जिसे इंग्लिश में लिक्योरेंस कहते हैं। ये आम पंसारियों की दुकान में बआसानी दस्तयाब है। 20 रुपये के आपको मिल जाएंगे, इससे ज़्यादा। थोड़े बच गए थे, तो मैंने किसी मरीज़ के लिए बनाए थे तो कुछ बच गए थे। लिक्योरेंस कहते हैं, ये बना ही है सीने के बलगम निकालने के लिए। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। खांसी सीने के अमराज में ये जो है ना मुसलमान दवा है। और दूसरी चीज़ राई कहते हैं, इसको राई कहते हैं। लेकिन आपने साफ़ करने हैं ये चीज़ें, जो है ना निकालने, बिल्कुल साफ़ करने हैं। नाज़रीन, इसमें एक ज़बरदस्त चीज़ पाई जाती है जो मुझे नहीं लगता कि आपको उनके मुतालिक कुछ पता होगा, तो ये नई चीज़ आप दोस्तों के लिए होगी। इसकी जो जड़ें हैं ना, इसमें ग्लिसराज़ीन, मेरी थोड़ा इंग्लिश थोड़ा वो है, तो एडजस्ट आप कर लें। तो मैं कोशिश करूँगा ताकि मैं इस चीज़ को इंग्लिश में भी आप दोस्तों को बताता चलूँ, ताकि आप जो है ना गूगल में तो अब जो है ना उर्दू में लिखेगी, तभी इसकी ट्रांसलेशन इसकी इंग्लिश में हो जाएगी। बआसानी आप जो है ना रिसर्च कर सकते हो। तो ग्लिसराज़ीन नामी मरकब पाया जाता है, इसमें मौजूद होता है, जो ख़ास तौर पर सीने के अमराज में इस्तेमाल होती है। व्यूअर्स, 20 ग्राम आपने ये लेने हैं और 10 ग्राम आपने ये लेने हैं राई दाने या सरसों के बीज। व्यूअर्स, इन दोनों को आपने और कुछ करना नहीं है, सिर्फ इसका कावा इस्तेमाल करना है। 20 ग्राम आपने ये लिया, आपने 20 ग्राम ये उठाना है। 10 ग्राम आपने राई के बीज, सरसों के बीज कहते हैं, ये उठाने हैं। ठीक है, ये आपने तकरीबन 1 गिलास जो पानी नहीं है, यानी कि आधा लीटर पानी में इन्हें तकरीबन 20 मिनट तक हल्की आंच पर जोश दें, कावा बना के पिएं इसका। दोनों को डाल के 20 मिनट तक जब ये जोश खाएंगे तो इनको निकाल कर चाटी करके बकाया को अपने इस्तेमाल नहीं करना, सिर्फ इसका अर्क इस्तेमाल करना है, सिर्फ इसका पानी इस्तेमाल करना है।
मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि कहवा का इस्तेमाल किस तरह किया जाता है, किस तरह बनाया जाता है। आप मेरे दूसरे वीडियो को भी देखकर ये बना सकते हैं। तो नाज़रीन, आपने इस तरह करके आधा लीटर पानी में ये 20 ग्राम ये लेके 10 ग्राम ये लेके 20 मिनट तक आपने उबालना है। इसके बाद चांदी करना है और बाकी किचड़े फेंकने, सिर्फ पानी इसका यानी हर किस का इस्तेमाल करना है। वो पानी जो है ना, आपने 1 कप सुबह नहारे मुँह 20 मिनट पहले और 1 कप चाय का कप शाम के वक्त आपने खाने से पहले 20 मिनट या आधा घंटा पहले इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह आप इसे 7 दिन इस्तेमाल करें, सीने के जितने भी अमराज हैं आप बिल्कुल रफ़ा हो जाएंगे, बिल्कुल रफ़ा हो जाएंगे और आप अपने आप को बहुत ही तंदुरुस्त पाएंगे। अल्लाह ताला आप सब दोस्तों को, भाइयों को सेहत नसीब अता फरमाएँ। दोस्तों, इस वीडियो के साथ अपने प्रोग्राम का अख्ताम करता हूँ। इंशाल्लाह मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।